कौन संयोगों का गुलाम बन के रहे कि बिजनेस मिलेगा तो ही जाएंगे। समझ में आ रही बात? हमें तो जाना है, जरूर जाना है। माध्यम प्रथम नहीं हो सकता, उसका तो नाम ही है माध्यम, वो अंतिम तो नहीं है ना। माध्यम से बहुत लेना देना है, पर इसलिए क्योंकि मंजिल से बहुत लेना देना है। माध्यम का अपने आप में कोई महत्व नहीं है, अपने आप में माध्यम का कोई महत्व नहीं है, पर चूंकि वो मंजिल तक पहुंचा दे